अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द लिंग्विस्टिक चैनल। आज बहुत तेज़ बारिश हो रही है कराची में, तो आई थॉट के व्हाई शुडंट आई मेक अ वीडियो और रिलेटेड टू द वर्ड्स रिलेटेड टू द रेन। ठीक है, तो राइट नाउ वी आर गोइंग टू लर्न सम रियली गुड वर्ड्स जो कि बात करेंगे बारिश के बारे में। ठीक है, तो द फर्स्ट वर्ड इज इट्स रेनिंग। अब आप बोलेंगे अबे इट्स रेनिंग, ये तो सबको ही पता है बारिश हो रही है तो यू से इट्स रेनिंग। सो गाइस, नेक्स्ट वर्ड इज इट्स रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स। सबने ही ये सुना होगा इट्स रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स, जिसका मतलब होता है कि बारिश बहुत तेज़ हो रही है। उसके बाद द नेक्स्ट वर्ड इज गोइंग टू बी इट्स बकेटिंग डाउन। बकेट, राइट, द सेम वर्ड, राइट, बकेट। बकेट जो हमारे पास बाल्टी होती है, बकेट एंड डाउन, इसका मतलब होता है कि भाई बहुत धमाकेदार कोई बारिश हो रही है, इट्स बकेटिंग डाउन। द नेक्स्ट वर्ड इज गोइंग टू बी इट्स लैशिंग, मतलब बहुत तेज़ बारिश हो रही है, अगेन LASHING, लैशिंग। द नेक्स्ट वर्ड इज गोइंग टू बी लैशिंग हो गया, हाँ, pouring, yes, it's going to be pouring, POUIR and ING, कि भाई इट्स pouring, अगेन इट मीन्स द सेम कि बहुत तेज़ बारिश हो रही है। एंड द नेक्स्ट वर्ड इज गोइंग टू बी, जो कि एक पूरा फ्रेज है, इट्स गोइंग टू बी गेट वेट या फिर गेट सोक्ड, SOAKED। सोक्ड का मतलब होता है गीला हो जाना, वेट का मतलब भी हो जाता है गीला हो जाना। तो अगर आप किसी को बोलना चाह रहे हैं कि यार अभी बाहर नहीं जाओ, तेज़ बारिश हो रही है, तुम गीले हो जाओगे, तो यू विल से लाइक डोंट गो आउट, यू विल गेट वेट या फिर यू विल गेट सोक्ड, राइट। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कि भाई जब बारिश का तो हमें पता चल गया, लेकिन जब हम बात करेंगे कि बूंदाबांदी हो रही है तो हम उसको कहेंगे इट्स ड्रिजलिंग, राइट। सो इट्स ड्रिजलिंग। ड्रिजलिंग मतलब बूंदाबांदी होना, लाइट रेन होना, पोरिंग मतलब तेज़ बारिश होना, लैशिंग मतलब तेज़ बारिश होना, इट्स रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स, तेज़ बारिश होना, एंड that's it, right? So I hope that today's video was a bit informative for you and you really learned some good words. So stay tuned, stay connected, keep watching, keep learning, and one more thing, don't forget to subscribe. Allah Hafiz.